देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि कांग्रेस ने गलत गलत इतिहास पढ़ाया है शिवाजी महाराज का नेहरू जी ने भी अपमान किया था डिस्टोरी ऑफ इंडिया में सूरत का भी मुद्दा उन्होंने जी कभी महाराज नहीं देवेंद्र फडणवीस को इतिहास समझना चाहिए ये भाजपा के लोग चिंतन बैठक बहुत करते हैं एक बार छत्रपति शिवाजी महाराज के इतिहास उनकी मर्दानगी, उनका शौर्य उनका संघर्ष उनके बारे में चिंतन बैठक बुलाने चाहिए इतिहास समझ लेना चाहिए छत्रपति शिवाजी महाराज ने सूरत नहीं लूटी है हाँ। इसीलिए मुझे लगता है ये सूरत का इतिहास क्या है और क्यों लूटी वहां के जो व्यापारी थे वहां का जो व्यापारी मंडल था सूरत का उस वक्त वो ईस्ट इंडिया कंपनी को खंडनी देते रंगदार पैसा देते अपने प्रोटेक्शन के लिए और वो स्वराज्य के विरुद्ध था जो स्वराज्य छत्रपति शिवाजी महाराज बनाना चाहते थे हिंदवी स्वराज इसलिए शिवाजी महाराज ने तय किया कि ये व्यापारियों को लूटना चाहिए क्योंकि उनका सारा पैसा प्रोटेक्शन मनी जो अंडरवर्ल्ड में चलता है ना प्रोटेक्शन मनी वो प्रोटेक्शन मनी ईस्ट इंडिया कंपनी को जा रहा है तो बहुत बड़े राष्ट्रहित का और राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा मानकर छत्रपति शिवाजी महाराज ने सूरत पर हमला किया और सूरत को लूटा है ब्रिटिशों को जो मदद मिल रही थी उनके लिए लूटा है देवेंद्र फडणवीस जी का इतिहास अलग है उनका महाराष्ट्र के इतिहास से क्या लेना देना है अब समझ लेना पड़ेगा ये इतिहास मोड़ना तोड़ना खत्म करना चाहते हैं। पंडित नेहरू ने अपनी डिस्कवरी ऑफ इंडिया में किताब में छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में कुछ टिप्पणी की है छत्रपति शिवाजी पंडित नेहरू जी उस वक्त जेल में थे और जेल से जो किताब लिखी है उसमें वो रेफरेंस आया है उसके बाद पंडित नेहरू ने ये माफी मांगकर महाराष्ट्र के और छत्रपति शिवाजी महाराज की ये कहा कि मैं जेल में बंद था और मेरे पास रेफरेंस की कमी थी तो मेरे से ये गलती हो गई मैं माफी मांगता ये बात है लगभग सत्तर पचहत्तर साल पहले वाली वो बात है 1932 की बात है अब इतिहास ढूंढ ढूंढ कर पन्ने खोज रहे हैं शिवाजी महाराज के बारे में सवाल यह है कि आपने शिवाजी महाराज का जो अपमान किया उसके ऊपर बात करो ना इतिहास में क्यों जा रहे हो भाई जिस तरह से आपके राज्यपाल कोशारी थे उसने शिवाजी महाराज का अपमान किया अभी अभी आपके मंत्री केसरकर उसने शिवाजी महाराज का अपमान किया मालवण में जिस तरह से छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र के निर्माण पुत्रा के स्टैच्यू निर्माण में जो तो भ्रष्टाचार हुआ उसके ऊपर बात कीजिए इधर उधर की बात क्यों कर रहे हो ये बताइए आप कि अपमान क्यों और कैसे किया और क्यों आपकी मानसिकता क्या है हाँ ये डराने वाली बात है ये गृह मंत्रालय से जुड़ी हुई बात है गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस ने उसके ऊपर बात करनी चाहिए इस राज्य की लॉ एंड ऑर्डर कानून व्यवस्था पूरी तरह से उध्वस्त हो गई कभी कोयता गैंग है कभी ये गैंग है कभी वो गैंग है कभी भर सड़क पर पुलिस अधिकारी के ऊपर भाजपा के गुंडे थूकते हैं कॉलर पकड़ते हैं। क्या देवेंद्र फडणवीस जी उसके ऊपर बात कर सकते हैं डिबेट कर सकते हैं? पुणे जैसे शहर में जो हमें बोलते हैं कि जो विद्या का माहिर घर है एजुकेशन हब है लोकमान्य टिड़क छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमि है अब वहां खुलेआम इस प्रकार की गुंडागर्दी होती है और देवेंद्र फडणवीस गृह मंत्री हमारे सिर्फ इधर उधर की बात करते हैं ये छोड़ दीजिए फडणवीस का मुख्यमंत्री ने कहा है कि उद्धव ठाकरे भले ही शिवाजी महाराज का नाम लेते हैं लेकिन उनका काम जो है वो औरंगजेबल खान के तरीके का है कल देखा है हमने औरंगजेब फैंस क्लब के चेयरमैन कौन है औरंगजेब फैंस क्लब के चेयरमैन देवेंद्र फडणवीस है औरंगजेब फैंस क्लब एक नया शगुफा बना है और देवेंद्र फडणवीस और उनके लोग चेयरमैन एंड मेंबर है जिस सदृश्य छत्रपति शिवाजी महाराज के सम्मान में सम्मान में हमने आंदोलन किया और ये आंदोलन कुचलने की अपराध देवेंद्र फडणवीस और उनके सरकार ने किया है तो औरंगजेब वाले कौन है भाई बताइए आप इस महाराष्ट्र में छत्रपति शिवाजी महाराज की जय बोलने से हमको रोकते हो जय भवानी जय शिवाजी की हम जब नारा देते हैं तो आपको तकलीफ होती है ये शिवाजी महाराज का महाराष्ट्र है देवेंद्र जी ये झूठ बातें आप लोगों के समझ में आती है आपको छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम लेने का कोई अधिकार नहीं है ये औरंगजेब वाली बात क्या है आप जाकर गुजरात में कहिए महाराष्ट्र में मत कहिए इस महाराष्ट्र में हमने औरंगजेब की कब्र बांधी है अभी मराठी में मराठी संग आठा है शंका निर्माण करने संदर्भ का वक्तव्य देने पड़ने के लिए कि महाराज ने आक्रमण किया ज्या शेवटा पेशवें ज्या शेवटा पेशवें बालाजी विश्वनाथा ने पुण्य मराठा साम्राज्य लयास नेलं छत्रपती शिवाजी महाराजांचं आणि सगळ्यात आधी पुण्याच्या शनिवार वाड्यावर ब्रिटिशांचा युनियन ज्याक फडकवला सगळ्यात आधी त्या पेशवाईचे उत्तराधिकारी देवेंद्र फडणवीस आहेत त्याशिवाय अशी भाषा त्यांनी केली नसती हे दुर्दैवाने आम्हाला बोलावं असं वाटतं कोणता इतिहास आम्हाला सांगतात देवेंद्र फडणवीस छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या सन्मानासाठी आम्ही लढत आहोत संघर्ष करत आहोत आणि तुम्ही आमच्यावर गुन्हे दाखल करताय आम्हाला छत्रपती शिवाजी महाराज की जय या घोषणा देऊ देण्यास विरोध करताय मालवणमध्ये शिवाजी महाराजांचा पुतळा तोडला हे तुमचं पाप आहे तुम्हीच तोडला तुटला नाही तोडलात त्यात कोट्यावधीचा भ्रष्टाचार करणारे आजही मोकाट आहेत त्यांना तुम्ही अटक करू शकत नाहीत हा कारण ते तुमचे पेशवाईचे शिलेदार आहेत हा शिवसैनिक जेव्हा गेले मालवणला आदित्य ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखाली जयंतराव पाटील होते किंवा अन्य लोक होते आमचे तेव्हा त्यांना मालवणच्या किल्ल्यावर जाण्यापासून रोखण्याचं काम जे भाजपचे गुंड करत होते तुम्ही त्यांचे समर्थक आहात आहात ना हे हो की नाही सांगा तुम्ही आणि पोलिसांच्या अंगावर धावून जाणारे हे तुमचे गुंड आम्हाला शिवाजी महाराजांचा इतिहास शिकवणार आहेत का तुम्हाला छत्रपती शिवाजी महाराजांचं नाव घ्यायचा अधिकार नाही मी परत सांगतो हा छत्रपती शिवाजी महाराजांचा अखंड महाराष्ट्र तोडून वेगळा विदर्भ करणारे तुम्ही हे तुमच्या मनामध्ये आहे की नाही आपण शिवाजी महाराजांचा महाराष्ट्र तोडून जोपर्यंत वेगळा विदर्भ होत नाही तोपर्यंत मी लग्न करणार नाही ही घोषणा कोणाची होती आ? जर तुम्ही शिवरायांचे सच्चे भक्त असाल तर बेळगाव कारवारच्या सीमा प्रश्नाविषयी तुमची काय भूमिका आहे ती स्पष्ट करा करा ना शिवाजी महाराज राज्य हे मराठी माणसाचं राज्य होतं मावळ्यांचं राज्य होतं आणि तुम्ही ते खतम करायला निघालेला छत्रपती शिवाजी महाराजांनी सुरत लुटली नाही हा तुमचा एक नवीन चिंतनाचा विषय तुम्ही समोर आणलाय तुम्हाला इतिहास काय माहिती आहे तुम्ही कधी इतिहास शिकला किंबोना शिवरायांच्या इतिहासाचे तुम्ही शत्रू आहात छत्रपती शिवाजी महाराजांनी सुरत एकदा नाही दोनदा लुटली ती यासाठी लुटली ती राष्ट्रीय सुरक्षेसाठी लुटली सुरतचे व्यापारी ईस्ट इंडिया कंपनीला खंडणी देत होते मोठ्या प्रमाणात प्रोटेक्शन मनी देत होते हा स्वराज्यद्रोह आहे राष्ट्रद्रोह आहे हे शिवाजी महाराजांची भूमिका होती आणि त्यामुळेच त्यांनी ठरवलं की ईस्ट इंडिया कंपनीला मिळणारी खंडणी बंद करायची असेल तर सुरत लुटावी लागेल आणि या व्यापाऱ्यांना धडा शिपावा लागेल हा इतिहास देवेंद्र फडणवीस यांनी काळजीपूर्वक वाचावा नाहीतर आम्ही त्यांच्याकडे इतिहासाचा मास्तर पाठवतो हो प्रत्येकाने भारतीय जनता पक्षाच्या प्रत्येक हरामखोरानं शिवाजी महाराजांचा अपमान केलाय कोशारी कोश्यारी काय बोलले महाराजांविषयी तुम्ही शिवाजी महाराजांची बाजू नाही घेतली तुम्ही कोश्यारीची बाजू घेतली दीपक केसरकर काय म्हटले महाराजांविषयी मंत्री तुम्ही महाराजांची बाजू नाही घेतली तुम्ही बाज। केसरकरांची बाजू घेतली सुधांशू त्रिवेदी काय म्हटला महाराजांविषयी तुम्ही महाराजांची बाजू नाही घेतली तुम्ही सुधांशू त्रिवेदीची बाजू घेतली हे तुमचं शिवाजी प्रेम छत्रपतींचं फिर एक बार बीजेपी विधायक रानी ने भड़काऊ भाषण दिया है कहा है कि मस्जिद में घुसकर लोगों को मारूंगा मारो तो रामगी मारो ना मारो ना आपको किसने रोका है आप यही करने वाले हैं आपको दंगे चाहिए ना महाराष्ट्र में चुनाव जीतने के लिए जब तक ये दंगे नहीं करते चुनाव को सामने नहीं जा सकते इसीलिए हर मुद्दे पर ये हिंदू मुसलमान भारत पाकिस्तान ये करना चाहते हैं

एकमेकांचे गळे दाबणार आहेत भविष्यात पहा तुम्ही काय आहे ते देवेंद्र फडणवीस हे सुद्धा या दंगलीतून सुटणार नाहीत